दोस्तों कहते हैं कि जीवन में इन दो चीज़ों का कभी अंत नहीं होता है। एक तो भगवान की कथा और एक इंसान की व्यथा, मतलब दुख दर्द वो बताते रहे वो दुखी ना। इसलिए क्या करे कि आदमी ने सुख का कारण बनो, भागीदार नहीं बनना चाहिए, और दुख में भागीदार बनो, और दुख में भागीदार बनो और उसका कारण नहीं बनना चाहिए कि भाई थारे कारण दुख हो। इस बात का ध्यान रखो तो जीवन सही रहेगा।